ये वीडियो एटलस होंडा जेन्युइन पार्ट्स की अहमियत को उजागर करने के लिए बनाई गई है। मुअज़्ज़ज़ कस्टमर, एटलस होंडा डीलरशिप में खुशामदीद। हम आज आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं? मेरी मोटरसाइकिल बार बार पंचर हो जाती है। बारिश में ब्रेक लगाने पर ये स्लिप हो जाती है और आम हालत में भी ब्रेक लगाने पर अक्सर स्किड कर जाती है। ये तवाज़ुन खो देती है। पहले ये नहीं होता था। मोटरसाइकिल का टायर पंचर होने, गैर मतवाजन और स्किड होने की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, जैसे टायर का घिस जाना, टायर की ज़ाहिरी हालत का खराब होना। घिसा हुआ या गैर मयारी टायर आपकी जान और मोटरसाइकिल दोनों के लिए खतरनाक साबित हो सकता है और पेट्रोल की खपत में इजाफे का बाइस बनता है। नाकारा टायर या ट्यूब को जोड़ लगवाने की कोशिश न करें। इससे न सिर्फ मोटरसाइकिल गैर मतवाजन होती है बल्कि रोड ट्रिप भी मुतासिर होती है। टायर प्रेशर के अलावा चेक करें कि टायर में कोई क्रैक, कील या नुकीली चीज ना हो। लिहाजा टायर घिस जाने या खराब होने की सूरत में हमेशा एटलस होंडा के जेन्युइन और मयारी टायर से तब्दील करवाएं, क्योंकि सिर्फ एटलस होंडा के जेन्युइन पार्ट्स आपके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाते हैं। अगले और पिछले टायर का प्रेशर हमेशा चेन कवर पर लगे स्टिकर पर मौजूद दिए गए स्टैंडर्ड प्रेशर के मुताबिक रखें। टायर प्रेशर को सवारी से पहले ठंडी हालत में चेक करें। होंडा जेन्युइन टायर की पायदारी, महफूज सवारी, इतनी पायदारी हर मौसम में रहे सफर जारी।